आखिरकार ये खतरनाक कैट हमारे जाल में फंसी गई। आज मैं छत पर था, तभी सुल्तान भाई एक प्यारी सी कैट लाता है और बोलता है कि उन्हें कबूतरों के साथ आज प्रैंक किया जाए। इस कैट को लोफ्ट में छोड़ते और देखते हैं कबूतरों का कैसा रिएक्शन रहता है। पहले तो मैं डर रहा था कहीं कैट हमारी कबूतरों पर हमला न कर दे, लेकिन यहाँ तो बात उल्टी हो गई। जैसे ही मैं कबूतरों के लोफ्ट में इसको छोड़ता हूँ तो खुद डर जाती है और डर करके बाहर भाग जाती है। फिर हम इसको दोबारा से पकड़ करके लाकर लोफ्ट में छोड़ते हैं, लेकिन इस बार भी हमारी कबूतरों का कोई खास रिएक्शन नहीं रहता। लेकिन इस बार कैट और भी ज्यादा डर जाती है और पोंछ फुला करके बैठ जाती है। तो मैं सुल्तान भाई से कहता हूँ कि इस कैट को लेकर के चले जाओ, क्योंकि कबूतरों को कुछ हो या ना हो, लेकिन ये कैट जरूर हार्ट अटैक से मर जाएगी। तो सुल्तान भाई इसको लेकर के चला जाता है।